कृष्णाधर मुदली आप देखुं टेक्नवेब आ गोटे नुआ टॉपिक उपर देखा फ्रेंड्स। आज आम आम स्मार्टफोन मोबाइल रिंगटोन उपर तो आम देखा सेटिंग्स को मु जाकि आपन को देखेबी केमिति आम निज मोबाइल रे रिंगटोन गुड़िक सेट कर पार जमीक अलार्म टोन अलग तापर रिंगटोन जोटा अलग होता है जो आम सेट करता DND सर्विस एगुड़िक केमिति निजे सेट करवा ताकू यूज कर पारे। तो मु वर्तमान मु सेटिंग्स को जाइए देखई दूसरी आपन को आपण खोलिए निज मोबाइल सेटिंग को तापर तल को जीवे निज सेटिंग्स तल को जीवे निज सेटिंग रे साउंड एंड वाइब्रेशन थाए कि साउंड उपर प्रोफाइल उपर रही है जेहेतु आप यूज करथिबा निज मोबाइल को देखिए साउंड उपर साउंड एंड वाइब्रेशन क्लिक कला पर एमती आसीबो जेहेतु आम रेडमी मोबाइल को यूज करते इंटरफेस अच्छी एमती आमको देखा जाउछि। तो एमती प्रथम देखा जीवो नोटिफिकेशंस तापर रिंगटोन तापर अलार्म तापर तळको DND आउ तापर तळको कू टोन रे केते वॉल्यूम रखिबा तार एटी बार रही। तो हम देखिबा प्रथम नोटिफिकेशन को हमें एमती क्लिक करवा नोटिफिकेशन रे कू टोन को हमें एक्टिव कर परिबा जेहेतु एमती देखंतु मोर डिफॉल्ट देटी टोन आछि तो एटा गोटे टोन अछि तो एटा गोटे टोन अछि। तो वर्तमान मु एई ड्रॉप टोन को रखि दउछि तापर मोर मध्ये रहिछि ए मोर रे मध्ये क्लिक करके अदर टोन गुडी को आपण सेट मध्ये करि परिबे। तो एमती आपण आसके एटी बहुत गुडा डिफॉल्ट टोन्स गुडी को रहिछि एगुडी को रहिछि से टोन को मध्ये आपण चाहिले एटी मध्ये आसके सेट करि परिबे। तो वर्तमान मु ए डिफॉल्ट दुईटी टोन आछि ए टोन को मु ए सेकंड टोन को ड्रॉप टोन को रखि दउछि तापर बैक जिबा तापर रिंगटोन जेहेतु देखंतु मोर दुईटी सिम ए मोबाइल रे लागिछि तो ए सिम को सिलेक्ट करबी जेहेतु मोर सिलेक्ट है सिम 1 तापर ये फोर्थ नंबर टोन मोर सिलेक्ट है तो एमती आपण मते सेट कर पार एमती देखंतु ए टोन को चाहते ए टोन को सेट करेंगे न तो जो टोन आप चाहते से टोन को एमती सेट कर पारे। तापर सेकंड सिम को सिलेक्ट करेंगे सिम 2 को तापर तल को जीवे जो टोन आप चाहते से टोन को ये सिलेक्ट कर पारे। तो बर्तमान यही टोन को सिलेक्ट कर दूसरी एमती आप सेट कर पारे। तापर अच्छी अलार्म ये अलार्म को मध्य सिलेक्ट करेंगे अलार्म जमी देखो ये 4-5टी टोन्स रही से टोन मध्य आप जो टोन चाहते से ही रिंगटोन को सेट करेंगे नचेत ऑल रिंगटोन्स ये क्लिक करके पुणी से अदर टोन्स गुड़िक रिंगटोन गुड़िक ये खोजिकी आप सेट करेंगे। ये बहुत गुड़ाए टोन रही निजे निज गैलरी आप रिंगटोन को सेट करेंगे। तले ये देखो जोटा साउंड साइलेंट DND अच्छी एटी ए टोन को आप साइलेंट मध्य करें DND करें तापर जो टोन को शेड्यूल मध्य रखिपारे ये आप हार्ड करके टाइम सेट करें कौ टाइम जाए आपणकर टाइम जोटा साइलेंट मोड थिबा साइलेंट मोड केते टाइम थिबा रखिपारे से हिसाब से ये तार टाइमर सेट रही DND सर्विस सेट करने ये टाइम सेट करने पड़ता है। तो एमती आप सेट करें तापर ये म्यूजिक लेवल जोटा कि वॉल्यूम लेवल अच्छे यहाँ हूँ रिंगटोन कॉल्स रिमाइंडर नोटिफिकेशंस एगुड़िक टोन पर ये देखो एमती आप सेट करेंगे एमती सेट करेंगे जेहेतु मुझे रखी दूसरी तापर अलार्म अलार्म रे वॉल्यूम केते दूर केते आपण रखिबा चाहते से वॉल्यूम को आपण सेट कर पारे एमती मु फुल रखी दउछे तापर तल को म्यूजिक गेम्स मीडिया एगुड़िक यही वॉल्यूम को मध्य आपण केते दूर जाए सेट करबा चाहते से वॉल्यूम को मध्य एटी सेट कर पारे। तापर तल को वाइब्रेट ऊपर
एट देखो वाइब्रेट फॉर कॉल्स जितेबाला आमको जदि कॉल आसला बेले वाइब्रेट सहित कॉल आसे से यही बटन रही तो वाइब्रेट फॉर कॉल्स यही बटन को आप क्लिक करके सेट कर पारती वाइब्रेशन कॉल जितेबाला आसे आमको वाइब्रेट करता है मोबाइल टी तापर वाइब्रेट इन साइलेंट मोड जितेबाला आम मीटिंग फिटिंग रे रही था से आमको वाइब्रेट मोड मध्य रखा पड़ता है तो साइलेंट मोड रे वाइब्रेशन ऑन करके रखा पड़ता है तो यही बटन को आप वाइब्रेशन को ऑन कर पारते एमती आप ऑन कर पारते तापर तले अच्छी आउ गोटे ऑप्शन वाइब्रेट ऑन टैप तापर आउ यही ऑफ ऑप्शन रे क्लिक कले एमती तीनोटी ऑप्शन आपन को आसीबो तो वाइब्रेशन जितेबाला ऑन करता से जदि आप चाहते लाइट जलिबा पाई ताले ई लाइट ऊपर क्लिक करेंगे नचेत जदि आप वाइब्रेट जोटा वाइब्रेशन सबुठू मीडियम लेवल रे वाइब्रेट हो बोलिकी ताले ये मीडियम लेवल रे आप वाइब्रेट रख पारती तापर आउ गोटे तले अच्छे स्ट्रंग जोटा कि पूरा पूरी फुल वॉल्यूम रे वाइब्रेट होगापाई ताले यही स्ट्रंग वाइब्रेट मोड को स्ट्रंग को आप सिलेक्ट कर पारती तो एमती आप वाइब्रेशन मोड को सेट कर पारे तापर तले एडिशनल सेटिंग्स रही ये जो एडिशनल सेटिंग्स आपड़ ये देखिपे मोर कु टर्न्स गुड़िक साउंड को ऑन रखी कु टर्न को रखी से गुड़िक आप देखिकी सेट करेंगे जेहेतु डायल फाइड टर्न्स यहाँ मोर जितेबाला मु फोन डायल करने चाहूँगी से मोर टर्न ऑन रही टैप साउंड जोटा आप टैप करते मोबाइल से साउंड्स को मु बंद रखी स्क्रीन लॉक साउंड तापर स्क्रीनशॉट साउंड डिलीट साउंड बूट जितेबाला आप रिबूट मोबाइल को स्विच ऑन स्विच ऑफ करने चाहते से समय बूटिंग ऑडियो साउंड ऑन रही यही ऑप्शन गुड़िक आप देखिकी ऑन ऑफ करें तापर तलक साउंड इफेक्ट्स रे देखा जितेबाला जो आप यूज कर जो कंपनी मोबाइल से कंपनी अनुसार ये आप हेडसेट लगेबे निज मोबाइल इयरफोन लगेबे किंबा हेडसेट हेडफोन लगेबे तापर ये ऑप्शन रही एनहांसर साउंड एनहांसर ये रही ये ऑप्शन को आप ऑन करदेवे ताले तलक जो इयरफोन चाहते से इयरफोन को आप सेट करेंगे तार साउंड इफेक्ट गुड़िक आपन को पूरा पूरी जना पड़ो जितेबाला आप केवल इयरफोन किंबा हेडसेट लगे कि यहाँ को आप यूज करेंगे नचेत यहाँ हाइलाइट हो न था तो एमती आप सेट करेंगे एगुड़िक जो इयरफोन आप चाहते से इयरफोन को सिलेक्ट करेंगे तापर तार साउंड क्वालिटी आप मजा नहीं पारे तो आपन को जना पड़ता है यही रिमोट हेडसेट हेडफोन रिमोट बटन गुड़िक रही कंट्रोल म्यूजिक प्लेबैक कंट्रोल वॉल्यूम लेवल एगुड़िक आप यूज करेंगे ये देखो एमती आप हेडसेट यूज करते ताले से कंपनी अनुसार तार लोगो तार टाइप गुड़िक केमती यूज कर जाए से गुड़िक आपन को ये देखा दे था एगुड़िक ये अपना इक्वलाइजर गुड़िक सेट करें ये तल को ऊपर को एमती आप इक्वलाइजर सेट करें ये जितेबाला आप इयरफोन यूज करते समय यहाँ आपन को देखा दे था तो एमती आप निज मोबाइल रे साउंड एंड वाइब्रेशन ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप ऑन ऑफ करवा कथा जोटा जो ऑप्शन को ऑन ऑफ करें आपर तार साउंड क्वालिटी को जमती कि इयरफोन यूज करते समय तार साउंड सिस्टम गुड़िक सेटिंग करके यूज करें मैं आशा करें वीडियोटी आपन को किछटा जानिबा मिलतिबो किंबा आपन किछटा बुझी पारथिबे ताले आपन आम चैनल को मध्य सब्सक्राइब करंतु वीडियो को लाइक शेयर कमेंट निश्चय करंतु आउ नुआ टॉपिक उपरे अन्य एक टॉपिक उपरे तो रोची नमस्कार थैंक्स फॉर वाचिंग।